वाह गाइस, देखो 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 कितने सारे खिलौने। आज तो बहुत मजा आएगा। ये देखो, आज तो हम खिलौने खरीदेंगे। यहाँ पे क्या है, ये देखो एलिफेंट। और ये देखो, यहाँ तो स्पाइडरमैन भी है। और यहाँ देखो, ये तो बुलेट ट्रेन भी है और आरसी कार है और कितने सारे जानवर। और यहाँ देखो, एवेंजर भी है। वाह, आज तो बहुत मजा आएगा। चलो चलो, आज खिलौने खरीदेंगे। और ये देखो, हमारा तो डांसिंग डक भी है। और ये देखो कितनी लंबी ट्रेन। वाह, आज तो बहुत मजा आएगा। ओहो, ये देखो, यहाँ तो हेलीकॉप्टर भी है। और ये देखो, खिलौने वाला दुकानदार। वाह, आज तो बहुत मजा आने वाला है। आज तो हम सस्ते में खिलौने खरीदेंगे। चलो चलो, कौन सा खिलौना खरीदे सबसे पहले। ओहो, यहाँ देखो, ये तो एलिफेंट है। वाह, कितना प्यारा एलिफेंट है। चलो चलो, इसका रेट पूछती है, ये कितने का है दुकानदार। 2 रुपए का। 2 रुपए का एलिफेंट। वाह, कितना प्यारा एलिफेंट है। चलो चलो, इसको चला के देखते हैं कहाँ से चलता है। ये देखो, हम इसको चलाते हैं। वाह, ये देखो, हमारा एलिफेंट चलने लगा। वाह, कितना प्यारा है। चलो चलो, आ जाओ मेरी टोकरी के अंदर। ये देखो, हमारी टोकरी भी है। चलो चलो, इसमें रख लेते हैं। वाह, बहुत मजा आने वाला है। तो कौन सा खिलौने खरीदते हैं। ये देखो, यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। मुझे तो ये स्पाइडरमैन पसंद आ गया। ये कितने का स्पाइडरमैन है। 1 रुपए का। 1 रुपए का स्पाइडरमैन। वाह, देखो देखो, कितना प्यारा स्पाइडरमैन है। चलो चलो, इसको चला के देखते हैं कैसे चलता है। ये देखो, हमारे स्पाइडरमैन तो चलने लगा। वाह, ये तो बंदूक लेके जा रहा है। आज तो बहुत मजा आने वाला है। ओहो, ये तो गोली भी चलाता है। चलो चलो, तुमको रख लेते हैं। वाह, आज तो बहुत मजा आएगा। चलो चलो, इसको खेलेंगे बाद में। और अब क्या खेलते हैं। ये देखो, यहाँ तो बुलेट ट्रेन है। वाह, कितना प्यारा बुलेट ट्रेन है। अरे रे, ये कितने का है। 5 रुपए का। 5 रुपए का इतना लंबा बुलेट ट्रेन। वाह, चलो चलो, इसको चलाते हैं। वाह, कितना मजा आएगा। ओहो, ये देखो, हमारी बुलेट ट्रेन चल पड़ी। वाह, ये देखो कहाँ जा रही है। ओह, इसने तो सबको टक्कर मारता है। और ये देखो, यहाँ तो रेल की पटरी की तरफ जाने लग रहा है। और तुम इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। वाह, ये देखो कितनी प्यारी बुलेट ट्रेन है। इसमें तो रंग बिरंगी लाइटें जलती है। वाह, चलो चलो, तुमको रख लेते हैं। तुम तो बहुत अच्छे हो। चलो चलो, रख लेते हैं। वाह वाह, बहुत अच्छे। ओहो, आप कौन सा खिलौना खरीदे हैं। वाह, यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। ये देखो, यहाँ तो गोलू मोलू वाला बेबी है, गंजा बेबी। अरे रे, इसके मुंह में तो निप्पल भी है। चलो, इसका रेट पूछते हैं। ये कितने का है। 1 रुपए का। 1 रुपए का। वाह, इसके मुंह में निप्पल है। चलो, इसका निप्पल निकाल के देखते हैं क्या करता है। ओहो, ये तो रोने लगा। वाह, अरे रे, मत रो मत रो मत रो। चलो, तुम्हारा निप्पल रख देते हैं। चलो चलो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तुम रो मतलब, तुमको बाद में दूध पिलाएंगे। वाह, ओहो, आप कौन सा खिलौना खरीदे हैं। वाह, देखो देखो, कितने सारे खिलौने। ओ, मुझे तो ये वाली कार पसंद आ गई। वाह, ये कितने की कार है। 5 रुपए की। 5 रुपए की कार। वाह, ये कैसे चलती है। चलो चलो, इसको चला के देखते हैं। चलो चलो, चल जाओ चल जाओ चल जाओ। और तुम ऑन हो जाओ। वाह, ये देखो, इसमें तो लाइट जलती है रंग बिरंगी। वाह, आज तो बहुत मजा आ रहा है। ये तो बहुत सस्ते में खिलौना मिला मुझे। वाह, तुम इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। ओ वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। दोस्तों, अगर ये चैनल आपको अच्छा लग रहा हो तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इसको बंद कर देते हैं। वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलो, अब कौन सा खिलौना खरीदते हैं। वाह, ओ, ये कौन है। ये तो गणेश है। और यहाँ पे इसके पास तो बैंड भी है। चलो चलो, इसका रेट पूछते हैं। ये कितने का है। फ्री में आपको। फ्री में है। वाह, ये तो कितना अच्छा ढोलक बजाता है। चलो चलो, तुम आ जाओ आ जाओ, मेरी टोकरी के अंदर आ जाओ। वाह, यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। वाह, आज तो बहुत मजा आ रहा है। और ये कौन है। ये तो डांस वाली परी है। चलो चलो, इसका रेट पूछते हैं। ये कितने का है। ये 5 रुपए का। 5 रुपए की इतनी बड़ी परी। वाह, चलो चलो, इसको चला के देखते हैं। वाह, आज तो बहुत मजा आने वाला है। चलो चलो, तुम कहाँ से ऑन होते हो। चलो चलो, ऑन हो जाओ ऑन हो जाओ ऑन हो जाओ। ये देखो, हमको ऑन कर दिया। वाह, ये तो गाना गाती है। वाह, इसके तो बहुत बड़े पर हैं। ओहो, ये तो बहुत अच्छी चलती है। वाह, बहुत मजा आ रहा है मुझे तो। अरे रे वाह, इसके तो रंग बिरंगे लाइटें जलती हैं। वाह, ओहो, इसके तो पंखड़ी भी खुलती है। वाह, इसने पंख खोल दिए अपने। वाह, बहुत मजा आ रहा है बहुत मजा आ रहा है। चलो चलो, तुम आ जाओ मेरी टोकरी में, जल्दी से आ जाओ। और वाह, इसका तो डांस बहुत अच्छा करती है ये तो। चलो चलो, तुमको बंद कर देते हैं। वाह, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तुम्हें बंद कर देते हैं। वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। आ जाओ मेरी टोकरी में। वाह, ओहो, यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। चलो चलो, इसका रेट पूछते हैं। ये तो हेलीकॉप्टर लग रहा है मुझे तो। और इसका रेट पूछते हैं। ये कितने का है। 1 रुपए का। 1 रुपए का हेलीकॉप्टर। वाह, कितना प्यारा है। ये देखो देखो, इसका पंखड़ी कैसे घूमती है। वाह, ये तो घूमती जा रही है। और ये देखो हम तो उड़ाते हुए ले जाएंगे और अपनी टोकरी में रख लेंगे। वाह, बहुत अच्छे। और अब कौन सा खिलौना खरीदें। ये देखो, यहाँ तो डायनासोर है। वाह, कितना प्यारा डायनासोर है। चलो चलो, इसका रेट पूछते हैं। ये कितने का है। 4 रुपए का। 4 रुपए का। वाह, देखो देखो कहाँ से ऑन होता है ये। ओ, ये तो यहाँ से ऑन होता है। इसमें तो लाइट जलती है। वाह, देखो देखो कैसे चलता है।
ओ बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छे। चलो तो तुमको रख लेते हैं अभी टोकरी के अंदर। वाह आ जाओ मेरी टोकरी में आ जाओ। वाह यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। अरे रे कौन सा खिलौना खरीदे कौन सा खिलौना खरीदे। ये देखो यहाँ क्या है, ये तो आरसी कार है। चलो चलो इसका रेट पूछते हैं, ये कितने का है। 2 रुपए का। 2 रुपए का, इतना अच्छा कार। चलो चलो इसको ऑन करते हैं, कहाँ से ऑन होता है। ये देखो ये तो यहाँ से ऑन हो गया। वाह इसके अंदर तो लाइट जलती है और ये देखो इसका रिमोट भी है। चलो चलो इसको चला के देखते हैं। चलो चलो चल जाओ। ओ वाह ये देखो कैसे चलती है। ओहो इसने तो सभी जानवरों को टक्कर मार दिया। ये देखो बहुत अच्छी चलती है। वाह बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलो चलो आ जाओ मेरी टोकरी में अंदर आ जाओ। वाह तुम तो बहुत अच्छे हो। चलो चलो आ जाओ। और ये देखो हमारा रिमोट भी आ गया अंदर। अब कौन सा खिलौना खरीदे हैं। वाह यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। ये देखो कितने सारे खिलौने हैं यहाँ पे तो। वाह ये देखो यहाँ तो टैंक है। अरे खिलौने वाले भैया ये टैंक कितने का है। 2 रुपए का। चलो चलो दे दो जल्दी दे दो। वाह इससे सस्ता खिलौना तो कहीं नहीं मिलने वाला। चलो चलो इसको ऑन करके देखते हैं ये कहाँ से ऑन होता है। ये देखो ये तो टैंक हमारे चल पड़ा। वाह ये देखो कितना अच्छा टैंक है। ये देखो इधर आ जाओ। वाह ये देखो कितना अच्छा चलता है टैंक। चलो चलो तुमको रख लेते हैं, तुम तो बहुत अच्छे हो। आ जाओ मेरी टोकरी में आ जाओ। और यहाँ क्या है, ये देखो यहाँ तो बुलेट ट्रेन है। चलो चलो इसको ऑन करके देखते हैं ये कैसे चलती है। वाह ये देखो कितनी अच्छी चलती है बुलेट ट्रेन। ये तो बहुत अच्छी ट्रेन है। ये कितने की ट्रेन है। 2 रुपए की। 2 रुपए की। चलो चलो तुमको खरीद लेते हैं। आ जाओ तुम आ जाओ मेरे पास आ जाओ। वाह इससे अच्छी ट्रेन तो कहीं नहीं मिलने वाली। और पटरियाँ हम बाद में ले लेंगे। वाह यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। ये देखो यहाँ तो डांसिंग डक है। चलो चलो इसके बारे में पूछते हैं ये कितने का है। ये कितने का है। 5 रुपए का। 5 रुपए का, इतना अच्छा डग। वाह इसको ऑन करके देखते हैं ये कैसे चलता है। वाह ये देखो ये कैसे नाचता है, ये तो आंखें घुमाता है। वाह बहुत अच्छा। आ जाओ मेरी टोकरी में आ जाओ। तुम तो बहुत अच्छा डांस करते हो। वाह आ जाओ। वाह बहुत अच्छे। वाह यहाँ तो बहुत सारे। ओ ये देखो यहाँ तो बंदूक है। वाह ये कितने की है। 1 रुपए की। 1 रुपए की। चलो चलो इसको किससे निशाना मारे, किस पे निशाना मारे। ये देखो यहाँ डायनासोर है। वाह ये देखो डायनासोर को गोली लग गई। वाह आ जाओ बहुत अच्छी बंदूक है। और यहाँ कौन है, ये देखो यहाँ तो सुपरमैन है। और ये देखो उसके बगल में कौन है, ऑटो रिक्शा। चलो चलो इसका रेट पूछते हैं ये कितने का है। 2 रुपए का। ये कितने का है। 2 रुपए का। वाह बहुत अच्छा। आ जाओ। ये सुपरमैन को भी इसके अंदर डाल देते हैं और ऑटो रिक्शा चलाते हैं। ये देखो सुपरमैन अंदर चला गया। ये देखो हमारे ऑटो रिक्शा चल रही है। वाह ये देखो चलो आ जाओ। अरे सुपरमैन तुम तो गिर गए। चलो तुमको रख लेते हैं अपनी टोकरी के अंदर। वाह यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं अभी भी खरीदने के लिए। ये देखो ये रहा डोरेमोन। चलो डोरेमोन का रेट पूछते हैं ये कितने का डोरेमोन है। 1 रुपए का। 1 रुपए का। चलो डोरेमोन तुम ढोलक बजा के दिखाओ। बजाओ जल्दी से बजाओ। वाह तुम बजाते रहो। वाह देखो डोरेमोन कितना अच्छा ढोलक बजाता है। बहुत अच्छे। चलो तुम ढोलक बजाना बंद करो, अब तुमको खरीद लेते हैं। ये देखो आ जाओ मेरी टोकरी में आ जाओ। वाह यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। ये देखो यहाँ तक बुलेट ट्रेन भी है छोटी वाली। चलो इसको ऑन करके देखते हैं कहाँ से ऑन होती है। ऑन हो जाओ जल्दी से ऑन हो जाओ। वाह ये देखो हमारी बुलेट ट्रेन ऑन हो गई। ये देखो कैसे चलती है। वाह ये तो बहुत फास्ट है। चलो इसको खरीद लेते हैं। ये कितने की है। 2 रुपए की है। 2 रुपए की बुलेट ट्रेन। वाह ये तो बहुत अच्छी है। चलो तुम आ जाओ मेरी टोकरी में। वाह